हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे मुरमुरा का चिवड़ा। तो उसके लिए एक पतीले में 2 बड़े चम्मच ऑयल डालकर अच्छे से गर्म करके उसमें जीरा, कड़ी पत्ता, हल्दी, चाट मसाला और मुरमुरा का मसाला जो आता है उसको डालकर अच्छे से मिक्स करके बाद में 1 कटोरी पोहा, सेव और मकई के पोहे डालकर अच्छे से मिक्स करके बाद में तली हुई सींग डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे तो तैयार है मुरमुरा का चिवड़ा। तो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताना कि आप सबको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।